बच्ची ठोक देगा तेरे को। अरे माचू ठोक मत मेरे को। Hey yo guys, I'm Ganesh and welcome to my YouTube channel Rocking Ganya. वाह क्या एक्टिंग कर रहा है, वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। Guys, this is my first vlog on YouTube and guys, I'm very excited for this video क्योंकि आज मैं जाने वाला हूँ मेरे दोस्तों के साथ रिवर राफ्टिंग के लिए, that is in Kolhad. बाकी सब डिटेल्स मैं ऑन द वे बताऊंगा. आई एम जस्ट वेटिंग फॉर माई फ्रेंड्स टू कम. आई होप यू गाइज विल लाइक एंड एंजॉय दिस वीडियो. लेट्स रॉक विद रॉकिंग गैने. ओके गाइज, तो हम लोग अभी घर से निकल गए हैं और गणेश ने लेट कर दिया ऑलरेडी. ये है दीपक, ये है राजवाड़े. आज का दिन हम फार्म हाउस पे रुकेंगे, उसके बाद रिवर राफ्टिंग दूसरे दिन सुबह होगी. और एक मेरा दोस्त है जो गाड़ी में बैठा है अभी, देखते ही गाली देने वाला है वो. ड्राइवर गाड़ी निकालो. चलो गाइस, गणपति बाप्पा. तो हम लोग निकले 12 साढ़े 12 सब 12 साढ़े 12 के करीब हम लोग निकले बोरीवली से. लेकिन आप तो जानते ही है मुंबई का ट्रैफिक कैसा है, तो बस अटके ट्रैफिक में 1-1.5 घंटे से. अब अंधेरी में है, अभी जोगेश्वरी के आसपास. ठीक है, फिर देखते हैं अभी कितना और टाइम लगता है. आज जाएंगे, कैरम बिरम खेलेंगे, बैडमिंटन ये लोग लड़की लोग खेलेंगे दोनों. ओके गाइस, तो अभी हम लोग यहाँ पे गोटी सोडा पीने के लिए रुके. इसे कहते हैं गोटी सोडा. मेरे को भी गोटी सोडा पीने का है. तेरे को गोटी सोडा पीने का है? नहीं पीने का है. अभी देखिए, अभी ये गोटी निकालेगा वो बोतल में से. दिस इज हाउ. ओह, एक्शन शॉट गाइस. दिस इज कॉल्ड गोटी सोडा. नहीं चाहिए. चीयर्स गाइस. रिवर ट्रेल एडवेंचर फार्म हाउस का नाम है. वहाँ पे शायद आज शाम को कायाकिंग करेंगे. बहुत ही ब्यूटीफुल आर्ट, वॉल आर्ट यहाँ पे है ऐरोली में. ब्रिज के ऊपर जो बनाया है इन लोग ने, बहुत सही है भाई. वाओ. के मौसम में तन्हाई के आलम में मैं घर से निकल आया, बोतल भी उठा लाया. अभी जिंदा हूँ तो जी लेने दो, जी लेने दो, बड़ी बरसात में भी लेने दो. दीवाना दीवाना है ये दिल, दीवानों ने मुझको भी कर डाला दीवाना. मैंने उसके शहर को छोड़ा, उसकी गली में दिल को तोड़ा, फिर भी सीने में धड़कता है ये दिल, ये दिल. मैंने दिल से उसे निकाला, जो ना करना था कर डाला, फिर भी याद उसी को करता है ये दिल, ये दिल. दीवाना दीवाना ये दिल. ओके गाइस, अभी हम लोग कुछ खाने के लिए उतरे हैं पनवेल में. पता नहीं अभी यहाँ पे क्या मिलने वाला है. शायद से वड़ा पाव वगैरह खाएंगे. मुंबई का फेमस स्नैक है वड़ा पाव. मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है कि नहीं मालूम नहीं. ये हमारा पाटिल दोस्त
काला आ रहा है। हाँ अभी ठीक है। श्री साई स्नैक्स कॉर्नर। चलो कुछ खाते हैं। इधर खाने का उधर खाने का बोल दे। तिकडे जाऊ ना, दत्त स्नॅक्स कॉर्नर चांगला है। वो रहा दत्त स्नैक्स कॉर्नर, वहाँ पे अच्छा मिलता है खाना आई मीन वड़ा पाव वगैरह, जो भी तुमको नाश्ता पानी करना है। तो अभी हम लोग वहाँ पे जाते हैं। श्री दत्त स्नैक्स कॉर्नर। चल अभी चमड़ी की बंद कर। मुंबई का बहुत फेमस, मुंबई का नहीं पनवेल का बहुत फेमस स्नैक्स कॉर्नर है ये। यहाँ पे कूपन लेना पड़ता है बच्ची। ओके चलो। गाइस बहुत धूप है, ठंडी के मौसम में इतना गर्मी हम लोग ने एक्सपेक्ट नहीं किया था सीरियसली। बहुत हद के बाहर धूप है। पाएगा तो राजोड़े चाइनीज मांगा है अभी। दिस इज मुंबई का फेमस वड़ा पाव। ये भी बहुत गर्म है, क्लाइमेट की तरह। बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड। ओके गाइस, सो फाइनली हम लोग पहुंचने वाले हैं रिवर ट्रेल एडवेंचर्स। राइट, अपन सही दिशा में जा रहे हैं, सही डायरेक्शन में। Oh yeah, so finally we have reached at River Trail Adventures. अच्छा लग रहा है माहौल भी और रिसोर्ट भी। क्लाइमेट एकदम ठंडा है। गुड।
Welcome back, guys. Finally, we reached the destination. रिवल ट्रेल रिवल ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाशी सुपारी है। मजा आया। रिवर ट्रेल एडवेंचर्स। और क्लाइमेट बहुत ही अच्छा है यहाँ का। और अभी हम लोग जा रहे हैं कहाँ पे, काउंटर पे देखते हैं। हमारा बुकिंग तो ऑलरेडी किया हुआ है, तो ऑब्वियसली वो मना तो नहीं करेगा। चेक इन कर लेते हैं। क्यों मना करेगा? मैं कुछ भी ऐसे ही बोल रहा हूँ फालतू बोलने के लिए। अभी चेक इन करना है सिर्फ होटल में, और होटल रूम देखना है अपने को कैसा है। तो क्योंकि शायद ये नया ही बना है। देखो गाइस, बहुत सही है। ओ लुक एट दैट माउंटेन गाइस। So we have reached. हाँ दादा गणेश। ओके, तो अभी चेक इन जहाँ पे किया हम लोग ने, वो काउंटर पे बंदे ने कहा कि जल्दी से कायाकिंग करने जाओ चेक इन करके। तो अभी हम लोग रेडी होने जा रहे हैं। हाँ सामान काट दो। अच्छा ठीक है। हाँ अरे जल्दी चल। ये चल जल्दी, कायाकिंग करने का है। छोड़ अभी वीडियो कल निकलते चल। सो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं कायाकिंग करने। कायाकिंग आप नहीं जानते हो तो प्लीज़ गूगल पे सर्च कर लो। गूगल पे। आई होप ये लोग लाइफ जैकेट देंगे हमको, क्योंकि मेरे को स्विमिंग नहीं आती। आई थिंक हम लोग में से किसी को भी स्विमिंग नहीं आती। बहुत सही माहौल है गाइस। फॉग थोड़ा ज़्यादा है इसलिए वीडियो क्लियरिटी थोड़ा कम आएगी, बट दिस इज़ वर्थ। ओके, दिस इज़ 2500 पर पर्सन per night, including river rafting, kayaking and cottage stay. Look at these guys. Look at these guys. Okay, so guys, this is kayaking. शिकून घ्या रे माझ्याकडून. नाही माझा टाइम आहे, मी आता चालू आहे. स्ट्रेट जाने के लिए दोनों भी ऐसा ये करने का. गोप्रो ये क्या सामने ही है बच्ची, रुक तेरा वीडियो आएगा. यो दिस इज बच्ची ठोक देगा तेरे को. अरे बात ठोक मत मेरे को. यो ऑलराइट गाइस, अभी जाने का टाइम हो गया है. सीटी बज रही है. मज़ा आया कायाकिंग के लिए भी. जोर बहुत लगाना पड़ता है बच्ची. Look at my speed. Oh yeah, baby. Whoa.
तू सलामत माँ। अंधेरा तेरा मैंने ले लिया तेरे, सितारा तेरे नाम किया, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ बेलिया ओ पिया। खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया ना ना ना, खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया ना ना ना। क्या हुआ कुछ बचा ही नहीं बेटा, कुछ बचा ही नहीं, बंदी कुछ बचा ही नहीं, कुछ ही दिन पहले कुछ बचा ही नहीं। अच्छी बात है बेटा, शांत की ओर देखो बंदी, शांत की ओर देखो। धूमधाम पटाखे फटे, धूमधाम पटाखे। क्या हुआ खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया ना ना ना, खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय।